हेलो माय डियर फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मेरे इस चैनल पे आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। इस चैनल पे काफ़ी आयुर्वेदिक प्रोडक्ट्स वगैरह हम बताते हैं जो कि आप घर में प्रिपेयर कर सकते हैं अपने काफ़ी घरेलू इलाज के लिए। तो अभी सर्दियों का सीज़न चल ही रहा है। काफ़ी बार हमें ठंड लग जाती है, उसकी वजह से वॉमिटिंग वगैरह की सेंसेशन भी स्टार्ट हो जाती है। तो इसका सबसे बढ़िया इलाज मैं जो आपको आज बताने जा रहा हूँ, जो आप घर में इजीली कर सकते हैं, वो है लौंग। लौंग को आप हल्का सा तवे पे भून लीजिए। उसके बाद आप इसको चबा सकते हैं और इलायची ले सकते हैं। इलायची एक कार्बोनेटिव है, ये आपको अगर अपच वगैरह है उसमें भी हेल्प करेगी और दूसरा उल्टी आने में भी हेल्प करेगी। ठंड में लौंग सबसे बढ़िया चीज़ है क्योंकि ये गर्म होता है। और दूसरा अगर आपको उल्टियाँ हैं तो लौंग का आप 3-4 लौंग डाल के उबाल के और उसका पानी भी पी सकते हैं। उससे भी आपको उल्टियों में हेल्प होगी। और ये ध्यान रखें कि लौंग गर्म होता है। इसको गर्मियों में अगर आपको उल्टियाँ वगैरह हो रही हैं तो इसको कम लें। जैसे आप थोड़ा उबाल के और थोड़ा कम पानी पी सकते हैं, ज़्यादा ना पिएं क्योंकि लौंग एक गर्म चीज़ है, गर्म होता है। थैंक यू फ्रेंड्स फॉर वॉचिंग दिस मूवी।